चिकन लेग पीस आप इस तरीके से खाना पसंद करेंगे जैसे मैं बनाने जा रही हूँ। लेग पीस को मैंने बढ़िया से धो लिया। अब इसमें मैं हल्दी, नमक और आधा नींबू डाल दूंगी। तो सभी को हम अच्छी तरह से मिला लेंगे और आधे घंटे बाद हम इसे फ्राई कर लेंगे। फ्राई तो हमें बिल्कुल लाल और क्रंची होने तक करना है। ये देखिए इस तरीके से, बिल्कुल हमें इसी तरीके से लाल और क्रंची करना है चिकन लेग को। अब इधर मैं एक हांडी में जीरा और कुछ खड़े मसाले डाल दूंगी गरम तेल में। फिर मैं प्याज को डाल के बिल्कुल लाल होने तक भून लूंगी। अब यहाँ पे मैं सारे मसाले भी डाल दूंगी। मसाले डालने के बाद यहीं पे मैं 2 टमाटर की प्यूरी भी ऐड कर दूंगी। तो सभी को डाल के हम अच्छी तरह से मसाले को तेल छोड़ने तक भून लेंगे और पानी डाल के इसमें हम डाल देंगे चिकन लेग पीस। तो तैयार है हमारा नई तरीके से चिकन लेग